हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको बतलाने वाला हूँ कि आप साउंड इफेक्ट, मीम, साउंड म्यूजिक कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। पहले प्रीव्यू देखो। गिरीश का सुनने का गाना घचार घचार घचार। इतना चुभने लगा हूँ सबको। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बस दिन भर मोबाइल में लगे रहो। डाटा खत्म, खेल खत्म, खेल खत्म बेटा। रुको जरा, सबर करो। अरे बाप रे! अगर आपको भी ऐसे साउंड इफेक्ट, साउंड म्यूजिक और फनी साउंड इफेक्ट चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करके एक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।